कोल्ड वेदर, वीक इम्यूनिटी, सर्दी, खांसी, कंजेशन। हर विंटर की एक पुरानी स्टोरी रिपीट होती रहती है, लेकिन इस कोल्ड प्रॉब्लम का एक ओल्ड ट्रस्टेड सॉल्यूशन जो हमारे एंसेस्टर्स कभी मिस नहीं करते थे। आजकल हमें खांसी जुकाम हुआ नहीं कि तुरंत कफ सिरप ले लेते हैं। थोड़ी देर का रिलीफ मिलता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये बॉडी को और स्लगिश और वीक बना देता है। इसीलिए इस विंटर में लो अपने रियल विंटर हीरो से पान टी, जो एक सिंपल नेचुरल रेमेडी है। पान लीव्स बॉडी को वार्म रखती हैं, चेस्ट कंजेशन ईज रखती हैं और डाइजेशन भी बूस्ट देती हैं। एग्जैक्टली व्हाट योर बॉडी नीड्स इन कोल्ड वेदर। सो इस विंटर कफ सिरप की जगह अपनाओ नेचर का ये ट्राइड एंड टेस्टेड हैक। सेव दिस रील एंड फॉलो फॉर मोर सच टिप्स।